मौसम में छोटे बच्चे को ठंड लग रही कि नहीं, ये कैसे पता करें? तो मैं मदर्स को हमेशा सिखाता हूँ कि अपने हाथ के उल्टे तरफ से बच्चे के पेट को छुए और हाथ और पैर को छुए। अगर पेट जितना गर्म है उतना ही गर्म हाथ और पैर है, इसका मतलब बच्चे का टेम्परेचर ठीक है। मगर अगर हाथ और पैर पेट से ज़्यादा ठंडे महसूस हो रहे हैं तो इसका मतलब कि बच्चे को ठंड लग रही है। वैसी सिचुएशन में हमको बच्चे को हाथ और पैर को कवर करना है और बच्चे को ठीक तरीके से गर्म रखना है। ये एक सिंपल तरीका है कि समझने का कि बच्चे को ठंड लग रही है नहीं। अगले वीडियो में मैं बताऊंगा कि बच्चों को सर्दियों में नहाने के पहले मसाज करें या बाद में मसाज करें, और मसाज के लिए कौन सा ऑयल बच्चे के लिए बेस्ट रहता है।